actor out there. We don't allow actors in this hotel. Get the hell out of there. And he looked at the guy and said, look, I am no actor and I have 15 minutes films to prove it. So I, as a writer, have no right to say that I am a writer because I have read his books and I have read her book and they are the real writers. Ajupam Saab's book I am reading right now, the first one is, you know, out of print because four editions of it, of your biography. And your her book is called Childhood, which is incredible. I'm reading it now. I'm reading his book on coronavirus, which is incredible. Because what I have noticed about him is that he is inveterate optimist. I mean, if you read the book, it is a motivational book actually. Because I read the book and I felt so much lighter. He is absolutely great. And as for her book, it is, you know, takes you back to, I'm here from already, unfortunately, I don't know myself very well. But it gives you a very, very beautiful picture of Punjab. And for those who have not read it, I suggest that you must buy the book and read it. That's all I have to say. I want to thank from the bottom of my heart both of them for keep coming here, especially Anupam ji, of whom I am a great, great, great fan, because not only as an actor, but as a great writer, because I read his book. And as her extracurricular activities, he's incredible. So is Dipti. She is a very beautiful writer. And I've seen her paintings. They're fantastic. I used to go to an art school. And I keep telling her, why don't we have an exhibition? She must have one. But I hope she agrees with me someday. And that's all I have to say. Thank you, everyone. It's a pleasure to be here. I have been looking forward to Parikshit ji's book. There was a friend called Ali Peter John, who had been telling me forever that मैं परीक्षा जी के पीछे पढ़ाऊँ कि आप किताब जरूर लिखो अपने बारे में अपनी लाइफ के ये डन बुक ऑन बराजी एंड सो अली हैड बीन टेलिंग मी कि मैं ये किताब को लिखवा के ही रहूँगा सो ही आई डू गिव क्रेडिट टू our dear departed friend Ali Peter John for having prodded Parikshit ji to finish this book, which I think he has been writing shuru to bahut saal pehle, he wrote bahut saal pehle, you know, he's written a few chapters and then he had to complete it. I for one, I must tell you, I've always seen, identified a writer in Parikshit ji. I've always been telling him, you must write, because father was a writer and he had it in him all this while. In fact, I always felt that he should have been writing all these years. Yes, Bhishan ji took it. So, sabhi jante Bhishan ji, but Bharat ji, you know, the way he's written about his experiences, and I've always seen you as a writer. I've always seen that in him. Really, I'm honestly saying that it's not something that ye stage pe aake ki bolna hai. I always felt that Parikshit ji has a heart, which, you know, he has a feel for things, the way he perceives things. It's special. It's different. You know, you have many people that you come across in the industry. They are colleagues. They become friends. And Parikshit ji has stayed more than friend over the years for me. So I've learned also so much from him, and I'm very happy that I'm part of this afternoon, this morning, with this book in my hand, finally. So thank you, Parikshit ji, for this. Parikshit ji, we don't meet very often, whether it's deeply, but I always believe that there are certain relationships which are like a pause button on a tape recorder. Where you leave, you start, it starts from there, where you left it. So,
You have been a great optimist. That is the greatest quality that I see in you. We have met in the past, and every time you met me with so much of enthusiasm, so much of joy, and so much of happiness. And it's not only with me. No, you are like that. No, you, I've seen you with everybody meeting, all the people, Malika and everybody who come here, and they come for their love for you. Because, frankly speaking, I've yet to read the book, but I will be reading it. But you, and on top of it, you're from Shimla. And Balraji had a very beautiful bungalow on Balugan. And we used to cross that place and we used to say that Balraj Sahni Sahib yahan rehte hain at that time. And we had, it was like a sense of wonder because we've grown up watching his films. And I like the title of your book, Strange Encounters, because I think all of us have had some strange encounters. Thank you for introducing us with so much of love and so much of authenticity. You're right, these days books are, you don't really see that atmosphere of a bookshop. From a small town, I can tell you that bookshops were the most amazing dream place for us. We had a bookshop called Partition Company, who purani kitabe rakhte. I was introduced to my first book by my chote chacha. Un dino wo Russian literature translate hota tha, Soviet Union ka. To Mother karke, to Maxim Gorky ka novel tha, Ma. Wo meri pehli kitab tha. And then one got so intoxicated by the magic of books that it really remained with me. And at a time I had more than, I think, 14,000 books. And then unfortunately, the 2005, the floods came in Mumbai and all my books got submerged in my office. But thank you for inviting us. Thank you for this wonderful afternoon. We don't have these kind of afternoons where people are just sitting here and chatting. And it's an afternoon about books, authors, memories, strange encounters. But when the shaam ko jo party hoti hai, ye shaam ko jo evening hoti hai, usme pata nahi kyun log jaldi mein hote hain. Sun kam rahe hote hain. बोल ज्यादा रहे होते हैं और वो अपने आप से बातें कर रहे होते हैं, दूसरे से बात नहीं करती. दे आर टॉकिंग एट पीपल रादर देन टॉकिंग टू पीपल. सो लेट मी स्टार्ट विद माय स्ट्रेंज एनकाउंटर एंड देन विल आस्क इट एंड यू. व्हेन आई केम टू मुंबई ऑन द फर्स्ट 3rd ऑफ जून 1981, आई हैड कम विद अ गोल्ड मेडल फ्रॉम ड्रामा स्कूल, बट आई वाज बॉल्ड एंड थिन. This is a very dignified, sexy bald look. But when you are balding at some stage, after hair have gone from here, after hair from here, so that's not a very great look. And in Mumbai at that time, to be an actor without hair was impossible task. I did not know that. यहाँ कहते थे आपका hair style है कि नहीं है, बाल है कि नहीं तो आप actor बन सकते हो. बिना बाल के आप actor कैसे बन सकते हो? अरे मैंने कहा National School of Drama का gold medalist हूँ, मैंने मुझे सब कुछ पता है. नहीं नहीं नहीं, बाल नहीं है, आप असिस्टेंट बन जाइए, राइटर बन जाइए. तो जितने थोड़े बहुत मैंने पैसे इकट्ठे किए थे वो तो 3 महीने में खत्म हो गए. एंड आई यूज्ड टू लिव इन बांद्रा ईस्ट. माय लैंडलेडी वाज अ धोबन. हाँ, तो हम 4 स्टूडेंट्स एक कमरे में. मिस्टर सेठी इज़ हियर एंड हिज लवली वाइफ. सो सच अमेजिंग मेमोरीज ऑफ एवरीबॉडी. तो धोबन जो थी वो किचन में सोती थी अपने 4 बच्चों के साथ, और मैं 4 स्टूडेंट्स, मतलब जो थे हम 4 स्ट्रगलिंग एक्टर्स, वो दूसरे कमरे में सोते थे. तो पहले दिन मैंने उससे पूछा, उसके बड़े बेटे से, कि भाई मेरा एड्रेस क्या है. तो उसने कहा कि मैं लिख के देता हूँ. मैंने कहा मेरे फादर को बोलना पड़ेगा कि इस एड्रेस पर चिट्ठी लिखो. तो जब उसने एड्रेस ला के दिखा, मैं ज़ोर से हंसा. और वो एड्रेस मेरा क्या था? पहला, अनुपम खेर, 2x15, खेरवाड़ी, खेर नगर, खेर रोड, बांद्रा ईस्ट. तो मैंने कहा मुझे तो दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती है. बट मुंबई इज अ सिटी विच गिव्स चांस टू एवरीबडी, बट ऑल्सो इट्स अ सिटी, इफ यू आर नॉट समबडी, पीपल आर नॉट रियली लुकिंग एट यू. मींस यू आर, इट हैज अ प्लेस फॉर एवरीबडी. तो दिन नहीं कटता था, दिन कटता ही नहीं था. सुबह हो जाती थी, आप रोज, आजकल की तरह थोड़ा है कि आप कास्टिंग डायरेक्टर के पास जा सकते हैं. देयर इज अ प्रोफेशनल वे
ऑफ फाइंडिंग वर्क, उन दिनों दरवाजे खटखटाने होते थे। देवानंद साहब के पास गया था मैं, तो उन्होंने पहले पढ़ाई अनुपा 2x15 खेरवाड़ी खेर नगर खेर रोड है तुम्हारा एड्रेस, बट ही वाज वेरी एंथुसियास्टिक एंड ही वाज वेरी वेरी लविंग। राही मासूम साहब रजा वगैरह, फिर वो भी खत्म खत्म हो गया। तो मैं क्या करता था, जस्ट टू किल टाइम, मैं बैंड्रा ईस्ट से लोकल ट्रेन लेता था और मैं ऑल द वे चर्नी रोड तक जाता और फिर वापस आता था। तो मैं दिन में 3-4 बार करता था ऐसा, तो टाइम कट जाता था। और ऑल्सो मैं लोगों को देखता था, तो मुझे लगता था कि लोगों को देख के एक आगे जाके मेरे को हेल्प होगी एक्टिंग में। तो एक पर्टिकुलर सीट होती थी जो खिड़की के पास होती थी और मैं खिड़की से बाहर देखता था। ट्रेन में ट्रेजेडी जरा ज़्यादा एक्सेंचुएट हो जाती है, प्लेन में ऐसा नहीं लगता है। तो मैं ऐसे सोचता था कि किसी दिन तो मेरा कुछ ना कुछ होगा। एक दिन जब मैं बैठा तो मेरे साथ वाली सीट पर, जिस सीट पर मैं बैठता था वहाँ पर एक श्रीमान जी बैठे थे विद डार्क ग्लासेस एंड लुकिंग आउट ऑफ द विंडो एंड विद अ स्टिक इन हिज हैंड। सो आई सेड ओके नाउ आई विल सिट नेक्स्ट टू हिम। सो एज द ट्रेन मूव्ड ही स्टार्टेड लुकिंग आउटसाइड एंड टोल्ड मी, यंग मैन यू आर रेस्टलेस, यू आर रेस्टलेस। सो मैं कहा हाँ जी, व्हाई आर यू रेस्टलेस, हिंदी बोल रहा है, क्यों आप रेस्टलेस क्यों? मैं पढ़ा लिखा एक्टर हूँ, मुझे काम नहीं मिल रहा है, बड़ी बेइज्जती होती है, मैं चक्कर काटता हूँ। अच्छा तो कलरफुल कपड़े पहना करो। तो मैंने वाइट शर्ट पहनी हुई, तो मैंने कहा कि उससे कर नहीं पहनो कलरफुल शर्ट पहनो। ओके सर। आफ्टर सम टाइम ऑन इन एल्फिंस्टन रोड वो गाड़ी रुकी, ट्रेन उठा and he walked out and I discovered he was a blind man. So for a blind man to tell me that you should wear a colorful clothes, it was so unbelievable. I sat in that train at the same time so many months to find that who that person was, I couldn't find out. So this is the strangest encounter. Whenever I feel a little low and I think things are not working in my favor, I wear a colorful clothes. आजकल मेरे दिन अच्छे से आपको मैंने दे दिया। अब बुक कर रहे, अब जो किताब मैंने लिखी थी काफ़ी सालों लिख रहा था, फिर मैंने अपने पब्लिशर्स को दिखाए इसके ये सारे चैप्टर्स, तो उन्होंने कहा कि इसको पब्लिश किया जाए किताब के तरह। उनका बड़ा मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ऐसे किया, और किताब साइमन एंड शस्टर वालों का बड़ा शुक्रगुजार हूँ बहुत अनुपम जी का कि यहाँ आए, और दीप्ति जी का कि दोनों आए इस मौके पर। मेरे लिए बहुत ही बड़ा दिन है और बहुत ही खुशगवार दिन है, क्योंकि मैं इन दोनों का बहुत बड़ा फैन हूँ। टू बी वेरी फ्रैंक, आई एडमायर हिम एंड आई एडमायर दीप्ति, दे आर ग्रेट राइटर्स इन देयर ओन राइट। और इनकी किताबें पढ़ी हैं दोनों की मैंने, और इनकी अभी पढ़ रहा हूँ कोरोना वायरस के ऊपर। और अगर कसम से कह सकता हूँ कि अगर न पढ़ी होती तो आज तक मेरे दिल में डर बैठा रहता कोरोना का, इनकी वजह से वो दूर हो गया। बिकॉज ही इज एन ऑप्टिमिस्ट एंड ही राइट सो ब्यूटीफुली। हमारे लिए बड़े सौभाग्य की बात है कि हमें बुलाया गया, मतलब दीप्ति के बिहाफ पे भी मैं कह सकता हूँ। किताबों का जो अपना नशा है और जो अपना एक कुमार है और एक अपनी जो रिचनेस है, वो आपको कंप्यूटर में बैठी हुई किसी किताब पर या उस पर नहीं मिल सकती। बिकॉज जब तक आप किताब को हाथ में नहीं लेते हैं और जब तक पन्ने नहीं पलटते हैं और जब तक ऐसे भी नहीं करते हैं, तब तक उसका एक अपना मैजिक होता है। मेरी लाइफ में किताबों ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल किया है बतौर एक्टर। किताबें जो हैं आपकी इमेजिनेशन बढ़ाती हैं। किताब में लिखा होता है एक आदमी रात के अंधेरे में घूम रहा था, तो आपका आदमी अलग होगा, आपकी रात अलग होगी, घूमना अलग होगा। तो ये स्ट्रेंज एनकाउंटर्स की वजह से आज इनसे हमारी मुलाकात हुई, और मैं प्रार्थना करूंगा कि ये किताब बहुत ही सफल हो और सब लोग आप लोग इसे पढ़ें। सर, आप दोनों की लाइफ में ऐसे कोई स्ट्रेंज एनकाउंटर्स हुए जो अगर आपको शेयर करना चाहें हमारे? बहुत सारे ऐसे एनकाउंटर्स हुए, अभी तो थोड़ा मुश्किल होगा उनके लिए, लंबे एनकाउंटर्स हैं, आप ज़्यादा दिखाएंगे नहीं पूरा, बट अच्छे एनकाउंटर्स भी होते हैं। एंड आई लाइक द टाइटल ऑफ द बुक स्ट्रेंज एनकाउंटर्स, देयर आर एनी एनकाउंटर इज अ लर्निंग एक्सपीरियंस। सर, सिंस इट्स अ लॉन्ग बुक, तो कुछ स्टोरीज के बारे में मेंशन किया कि हमारे इंडस्ट्री में जो है जी बॉलीवुड इंडस्ट्री
की बात करें तो स्टार्स को वैल्यू करते हैं और साउथ में गुड स्टोरीज की वैल्यू। अब आई थिंक अभी आज ये मौका नहीं है उन बातों के लिए, बिकॉज आज तो हम सिर्फ इस किताब के लिए आए हैं। आई थिंक हर चीज़ के लिए अच्छी स्टोरी बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी चीज़ सीखने के लिए। जितनी आप कुछ बोलेंगे बस मैं परीक्षित जी को आई वॉन्ट टू विश हिम ऑल द बेस्ट फॉर दिस बुक। मैं भी बहुत अरसे से इस किताब की इंतज़ार में थी, बिकॉज मैंने हमेशा समझा और मैं मुझे विश्वास था कि परीक्षित जी के अंदर एक बहुत सेंसिटिव राइटर है और वो निकल के आना चाहिए। आई एम वेरी हैप्पी टू सी दिस बुक एंड आई एम होपिंग कि हमें बहुत सी और किताबें इनसे मिलेंगी। परीक्षित जी, दूसरी किताब ऑलमोस्ट रेडी है जी, और मैं जैसे कह सकता हूँ कि आई नेवर डिड वॉन्ट टू बी एन एक्टर। मैं हमेशा चाहता था लिखना और स्क्रिप्ट लिखता था। आई डिड माय ग्रेजुएशन फिल्म डायरेक्शन, ये तो गलती से एक्टर बन गया मैं और रियल एक्टर तो ये सामने बैठे हुए दोनों। मगर दूसरी किताब तैयार है और उसके दो चैप्टर लिखने हैं। हाँ, दो चैप्टर लिखने में अभी बता रहा था इनको, और तीसरी मार्क पास करके रखी हुई है जो कि शुरू कर रहे हैं। अब इनकी लिखी हुई किताबों की बाढ़ आने वाली है। That's amazing. Because if I don't write, I feel absolutely dead. I don't feel alive. Thank you. सुबह सुबह तीन चार घंटे लिखना बहुत जरूरी है। जरूरी। सर वन थोड़ा सा कमिंग विद अ वेरी इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट इमरजेंसी में आ रहे हैं, उसका स्टोरी भी काफी जानदार है, उसके लिए बताइए क्या करना चाहिए। सब फिल्में इंटरेस्टिंग आ रही हैं, सब अच्छा है। वी आर गोइंग थ्रू अ वेरी इंटरेस्टिंग फेज जहाँ रियल टैलेंट रियल कहानी दुनिया तक पहुँचेगी। एक जर्नी होती है, ये मैं बार बार मेरी पैंडमिक की किताब की बात कर रहे हैं, वो किताब का नाम है योर बेस्ट डेज टुडे। बेसिकली समटाइम्स व्हेन यू एनकाउंटर योर फियर्स एंड यू राइट अबाउट देम तो धीरे उसका डर जो है वो कम चला जाता है, कम हो जाता है। तो आई थिंक पिछले दो सालों में जो हुआ है सब में कोई ना कोई बदलाव आया है। अब कहानियाँ भी अच्छी आएंगी और किताबें भी अच्छी आएंगी। धन्यवाद। आपने कहा कि सिनेमा का बहुत अच्छा फेस चल रहा है, साथ ही जो एक्टर्स हैं वो कह रहे हैं कि ऑडियंस को जो मैसेज जा रहा है। आज तो मैं सिर्फ इसी किताब के बारे में बात करूँगा और कोई बात। धन्यवाद। सवाल ये है कि आप एज एन एक्टर्स हैं और आप दोनों ने ही बेहतरीन बेहतरीन बुक्स लिखी है, तो ये कहीं ना कहीं एक अंदर से था कि आपको अपनी लाइफ के ऊपर बुक्स लिखनी है या एक्टिंग के बाद ये आपका सेकंड बेस्ट? मैंने 17 साल पहले अपनी लाइफ के ऊपर एक नाटक किया है, कुछ भी हो सकता है। 17 साल पहले 2005 में 1-person show, उसमें क्या अपनी जो जितनी सीख आपको अपनी लाइफ से मिल सकती है वो अगर आप सीखने वाले हों, क्योंकि अपनी गलतियों से सीखो तो ज़्यादा जल्दी सीखता है इंसान, पर उसके लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए। तो मैंने अपनी गलतियों से और अपने फेलियर से बहुत कुछ सीखा है और मुझे लगता है फेलियर जो है वो सक्सेस से ज़्यादा कुछ सिखाता है। बस मैं हमेशा, मैं स्कूल में थी जब मैं लिखा करती थी तब पोइट्री वगैरह लिखते थे, एसेज लिखते थे, बट पोइट्री आई हैड अ वीकनेस फॉर, और मुझे हमेशा से लगता था कि मैं लिखूँगी। आई विल बी अ राइटर एज वेल एज अलॉन्ग विद माई एक्टिंग करियर, मैं हमेशा लिखूँगी और मैं हमेशा लिखती आ रही हूँ। अब वो काम जो है अब कुछ सालों से सामने आने लगा है। मेरी पहली किताब 81 में आई थी, 1981 जब मैंने फिल्म्स ज्वाइन की ही थी, वो पोइट्री कलेक्शन थी। फिर थोड़ा लंबा अरसा होता रहा, आई कुडंट राइट एज मच एज आई वुड हैव लाइक टू, बट आई एम लविंग माई लाइफ एज अ राइटर नाउ एंड आई कैन अंडरस्टैंड व्हाट परीक्षित जी इज सेइंग। तीन चार घंटे अगर लिखा ना जाए दिन में तो दिन अधूरा लगता है। लास्ट सब बंदरात साहनी सर, उनके बारे में जानना चाहूँगा आप लोगों से, क्योंकि एक बहुत बड़े एक्टर्स रहे हैं और आजकल के एक्टर्स कितना कुछ सीख सकते हैं बलराज सर से। बलराज साहनी साहब अगर एक फहरिस्त बनाई जाए कि हिंदुस्तान के इतिहास में और आगे भी आने वाले अगर 10 एक्टर्स की फहरिस्त बनाए तो उसमें ऊपर चोटी पर उनका नाम होगा। हमें एज ए स्टूडेंट ऑफ एक्टिंग, एज ए स्टूडेंट ऑफ ड्रामा, मुझे उनसे बहुत कुछ सीखने को मिला है, उनकी फिल्मों से, इवन उनके व्यक्तित्व से। अभी जो परीक्षित जी ने उनके व्यक्तित्व के बारे में बताया एज ए फादर, उससे लगता है कि देखिए, मैंने इनसे पूछा था कि उनको गुस्सा आता था तो उन्होंने बोला कि नहीं आता था। उनके व्यक्तित्व से भी हमें बहुत कुछ मिलता है, उनको देख के लगता था कि ये इस तरह के इंसान होंगे। और टुडेज जनरेशन के नर्न नॉट, उनकी किताबों का, उनके उनके फिल्मों का
रेट्रोस्पेक्ट होना चाहिए, उनको दिखाया जाना चाहिए। हम अपने स्कूल में उनकी फिल्में एक दो दिखाते हैं जिसमें वो रियलिस्टिक एक्टिंग, उस ज़माने में रियलिस्टिक एक्टिंग करना, आई थिंक इट्स फैंटास्टिक। ऑल क्रेडिट टू बलराज जी के बारे में मैं कह चुकी हूँ। मेरी जो 2011 में जो किताब थी शॉर्ट स्टोरीज़ की, उसमें एक शॉर्ट स्टोरी है जिसका नाम ही है बलराज साहब। तो मैं जब 11 साल की थी तो मैं बलराज जी से मिली थी। वो अमृतसर में आए थे एक प्ले करने जिसका नाम था कनक दी बल्ली। तो मेरे फादर मुझे गांधी ग्राउंड में लेके गए थे वो प्ले देखने। एंड हाउ आई मैनेज टू गेट एन ऑटोग्राफ फ्रॉम बलराज जी, और मैं किस तरह से एकदम बौखलाई हुई थी। ही वॉज माई काबुलीवाला, यू नो, आई वॉज, इट वॉज लाइक दैट फॉर मी। द इक्वेशन वॉज लाइक मिनी एंड काबुलीवाला। तो मुझे, मेरे लिए वो बहुत ज़्यादा एक रहा ऐसा इन्फ्लुएंस। और मैंने कभी, मैंने सोचा कि जब मैं एक्ट्रेस बनूंगी बड़ी होकर, तो मैं ऐसी ग्रेसफुल, इतनी डेप्थ और इस तरह की परसोना मैं भी रखूंगी अपने अंदर, जैसे बलराज जी का है, जैसे मैंने उनको पहली बार देखा और महसूस किया। थैंक यू दोस्तों।